आदाब, मैं आलमगीर रिजवी। नाजरीन, इस वक्त मुंबई से एक बड़ी खबर आ रही है। गोविंदा जख्मी हो गए हैं। बॉलीवुड एक्टर गोविंदा गोली लगने की वजह से जख्मी हो गए हैं। जी हां, गोविंदा आज कोलकाता जाने की तैयारी कर रहे थे। वो अपना रिवॉल्वर साफ करके केस में रख रहे थे, तभी मिसफायर हो गया और गोली गोविंदा के पांव में लगी, जिससे गोविंदा को खून निकलने लगा। उन्हें जल्द से जल्द अस्पताल ले जाया गया और अस्पताल में उनका इलाज किया जा रहा है।